દેશની સર્વોચ સંસદમાં થોડાક દિવસોની અંદર સિયારુ સત્ર શરૂ થવા જઈ રહ્યું છે ત્યારે દીવદમનના સાંસદ ઉમેશભાઈ પટેલે પ્રદેશના લોકોને આહવાન કર્યું છે કે તમે પણ આપણા પ્રદેશના લોકોને કલ્યાણ માટે થઈ અને કોઈ પ્રસ્તાવ રજૂ કરવા માંગતા હોય તો મને રજૂઆત કરો આના માટે થઈ સાંસદ ઉમેશભાઈ પટેલે એક મિટિંગનું આયોજન કર્યું છે સાંભળીએ સાંસદ ઉમેશભાઈ પટેલ શું કહી રહ્યા છે નમસ્કાર आप दमनदीव वासियों को एक बात कहना चाहता हूं कि हमारा भारत सरकार का शीतकालीन सत्र 25 नवंबर से शुरू हो रहा है आप सबसे अनुरोध पूर्वक कह रहा हूं निवेदन कर रहा हूं कि आपको ऐसा लगता हो कि आपकी कोई रजुआत है जो जल कल्याणकारी हो या हमारे दमनदेव के हित हो तो आप अपनी रजुआत हम तक पहुँचाएँ और इसके लिए मैंने कल दिनांक 19 ग्यारह 2024 मंगलवार के रोज शाम साढ़े छः बजे अपने सांसद कार्यालय पर मीटिंग रखी है जिसमें आप अपनी रजुआत को मुझे बता सकते हैं आपकी रजुआत अगर योग्य होगी हो तो मैं आपको वादा करता हूं आपकी रजुआत को आपके प्रश्नों को दिल्ली के भारत सरकार के पार्लियामेंट में जरूर उठाई जाएगी तो आपसे अनुरोध है कि कल साढ़े छः बजे जब मीटिंग रखी गई है तो आप इस मीटिंग में आकर अपनी रजुआत हमें बताइए आपको फिर से बताना चाहता हूँ दमनदेव की कोई भी समस्या हो या आपकी कोई रजुआत हो जो आप चाहते हो कि दिल्ली के संसद में उठाई जाए तो मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि कल की मीटिंग में उपस्थित रहे और मुझे आपकी रजूआत बताए कल शाम साढ़े बजे उन्नीस तारीख को मंगलवार के रोज जरूर पदार धन्यवाद